ड्रीम युगा मोटरसाइकिल किसी भी मिडिल क्लास होंडा फैन के लिए एक ड्रीम बाइक ही है। क्यों? क्योंकि ये होंडा की आज तक की सबसे सस्ती बाइक है। 2012 में लॉन्च हुई ड्रीम युगा 44,642 रुपीज में अवेलेबल है। किसी भी चीज़ की अगर प्राइसिंग कम होती है तो हम उसमें इन्वेस्ट करने से पहले उसके बारे में जानते और सोचते ज़रूर है। सवाल ये आता है कि प्राइस इतना कम है तो कहीं इसके फीचर्स या क्वालिटी में कमी तो नहीं। ड्रीम युगा आपको हर एक फीचर बड़े अच्छे से प्रोवाइड कराता है। 109 सीसी का 4 स्ट्रोक इंजन है, 72 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देती है, 8 लीटर फ्यूल कैपेसिटी है, फ्यूल गेज, स्पीडोमीटर, एलईडी टेल लाइट सब अवेलेबल है। तो अगर इतने कम प्राइस में हमें प्राइस के हिसाब से बाइक मिल जाए तो इससे अच्छी चीज और क्या हो सकती है। ऐसी और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब करें।